नमस्कार दोस्तों, trucksbuses.com पे आपका स्वागत है। एक ऐसी वेबसाइट जहां आपको मिलते हैं लेटेस्ट ट्रक्स और बसेस, उनके कंपैरिजंस, साथ ही साथ अब आप अपने पुरानी गाड़ी भी बेस्ट रीसेल पे बेच सकते हैं। आज हम बात करेंगे अल्ट्रा रेंज के पहले हैवी ड्यूटी ट्रक की। जी हाँ, टाटा अल्ट्रा 1918। इसे बनाने में ड्राइवर के कंफर्ट और मालिक के मुनाफे का खासतौर पे ध्यान रखा गया है। बात करेंगे हर एक पहलू पे विस्तार से। पहले देख लीजिए इस खूबसूरत ट्रक की एक झलक। साढ़े 18 टन के ग्रॉस वेट के साथ ये आपको 12.3 टन का बेहतरीन पेलोड देता है। 4 व्हील बेस ऑप्शंस और 18 फीट से 32 फीट तक के 5 बॉडी लेंथ ऑप्शंस में इसे उतारा गया है। इसकी खासियत है ये खूबसूरत एरोडायनामिक अल्ट्रा का स्लीपर केबिन। आप इस ट्रक को केबिन चेसी, केबिन विद फिक्स साइड डेक, केबिन विद हाई साइड डेक और कंपनी बिल्टअप कंटेनर ऑप्शंस में खरीद सकते हैं और डे वन से ही अपने बिजनेस में उतार सकते हैं। ये मुकाबला करेगा आइशर की ओर से प्रो 5019 का, अशोक लेलैंड की 1918 के साथ और भारत बेंज की 1617 के साथ। हमने बात की थी मालिक के मुनाफे की, तो आइए वहीं से शुरुआत करते हैं। इस ट्रक की एक बहुत बड़ी खासियत है, इसमें लगा ये 4 सिलेंडर वाला 5 लीटर टर्बोट्रॉन इंजन। एमिशन कंट्रोल के EGR टेक्नोलॉजी पे ये आधारित है, जिसका मतलब है आपको एडब्ल्यू यानी कि यूरिया का कोई खर्चा नहीं होगा। आमतौर पे इस सेगमेंट में आपको 6 सिलेंडर इंजन वाले कन्वेंशनल ट्रक्स देखने को मिलते हैं। उनके मुकाबले ये 4 सिलेंडर इंजन आपको एक बेहतरीन माइलेज देता है। 176 हॉर्स पावर की मैक्सिमम ताकत आपको मिलती है। 590 न्यूटन मीटर्स का मैक्सिमम टॉर्क आपको मिलता है, जो देता है बेहतरीन खिंचाई। और यही नहीं, ये पीक टॉर्क आपको 1000 से 2000 RPM की वाइडेस्ट रेंज में मिलता है, यानी कि उबड़ खाबड़ रास्तों और ट्रैफिक सिचुएशंस में आपको बार बार गियर चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ट्रांसमिशन के तौर पे 6 स्पीड ओवरड्राइव गियर बॉक्स दिया गया है और इसके क्लच में भी एक खासियत है। क्लच बूस्टर के साथ साथ इसमें ऑर्गेनिक क्लच दिया गया है, जिसके कारण इसकी लाइफ तो बढ़ती ही बढ़ती है, साथ ही साथ गियर शिफ्टिंग भी काफ़ी स्मूथ हो गई है। स्ट्रेट फ्रेम चेसी के फ्रंट में एक बहुत ही खूबसूरत अल्ट्रा केबिन है, जिसमें कंफर्ट का खास तौर पे ध्यान रखा गया है। डैशबोर्ड माउंटेड गियर लीवर इसे बनाता है वॉक थ्रू टाइप केबिन। एक मॉडर्न डैशबोर्ड आप यहाँ देख सकते हैं विद सुपीरियर फिट एंड फिनिश और काफ़ी सारे यूटिलिटी स्पेसेस के साथ। एयर कंडीशनर का विकल्प भी इस टाटा ट्रक में मिलता है। लंबी दूरी पे फ़ोन चार्ज करने के लिए मोबाइल चार्जिंग सॉकेट है। ओवरहेड स्टोरेज ट्रेज लगाई गई हैं। डोर ट्रिम में बॉटल होल्डर के साथ साथ प्रीमियम कार्स की तरह नाइट लैम्प भी आपको देखने को मिलेगा। साइड से जो एक छोटा डे कैबिन लग रहा था, इसमें आराम करने के लिए एक फुल फ्लेजेड स्लीपर बर्थ आप यहाँ देख सकते हैं। ड्राइवर कंफर्ट के लिए पावर स्टीयरिंग दिया गया है विद टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट। एडजस्टेबल ड्राइवर सीट मिलेगी, वो भी मैकेनिकली सस्पेंडेड। एंड टू टॉप इट ऑल, फ्रंट में पैराबोलिक सस्पेंशन इस सफ़र को बना देता है और भी आरामदायक। पायलट के सामने एक खूबसूरत डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो देता है ढेर सारी जानकारी, जैसे कि ट्रिप माइलेज, डिस्टेंस टू एम्प्टी, गियर न्यूट्रल पोजीशन इत्यादि। सेफ्टी के लिहाज से एयर ब्रेक्स हैं विद ABS। फ्रंट में एंटी रोल बार भी फिटेड है फॉर स्टेबिलिटी एट हाई स्पीड्स एंड अनइवन रोड्स। मेंटेनेंस के तौर पे अब केबिन टिल्ट करने के लिए कई लोगों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ऑल थैंक्स टू हाइड्रोलिकली टिल्टेबल केबिन मैकेनिज्म। फ्यूल टैंक ज़रूर 160 लीटर से थोड़ा बड़ा दिया जा सकता था, स्पेशली फॉर लॉन्ग हॉल एप्लीकेशंस। मेंटेनेंस के तौर पे 60,000 किलोमीटर का सर्विस इंटरवल रखा गया है। भरोसे के तौर पे कंपनी ने इस पे 6 साल 6 लाख किलोमीटर की बेस्ट इन क्लास ड्राइवलाइन वारंटी दी है। सर्विस के लिए आपको टाटा मोटर्स के साथ देश का सर्वश्रेष्ठ सर्विस नेटवर्क मिलता है। और यही नहीं, एज अ सोशल कॉज कंपनी ने इस ट्रक के साथ 10 लाख रुपए तक का अननेम्ड ड्राइवर इंश्योरेंस भी मुफ्त दिया है। उम्मीद है आपको हमारी ये पेशकश पसंद आई होगी। अगर हाँ, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बहुत जल्द फिर मिलेंगे किसी और नए कमर्शियल व्हीकल के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए trucksbuses.com।